नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा जो कि IIT-BP में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की जो वैकेंसी आई थी उसका 27 सितंबर को रिटन एग्ज़ाम हो चुका है और आंसर की भी आ चुकी है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। पर वीडियो का आज मेन टॉपिक है कि हमें कंप्यूटर टाइपिंग करनी चाहिए कि नहीं, कितने पे हमारा नंबर आ सकता है। तो देखिए, जो सन 19 में कट ऑफ गई थी वो 80 प्लस गई थी, 80 प्लस, और सीट भी थी ऑल इंडिया 67, और अब की सीट हैं 150 प्लस हैं, 150 प्लस। तो देखिए, जो पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था वो बहुत ही सिंपल पेपर था, जो कि हर बंदा 60 प्लस करके आया था। पर जो अब के एग्ज़ाम हुआ है हर एक बंदा 50 नहीं कर पाया है। जो 50 प्लस है वो नहीं कर पाया, क्योंकि ज़्यादातर बंदों की 95% बच्चों की इंग्लिश कमज़ोर होती है। तो अब के बंदा 50 से ज़्यादा ऊपर नहीं है, और जो बंदे के 60 से ऊपर हैं वो कंप्यूटर की तैयारी 1% कर सकते हैं। देखिए, 60 नंबर भी बहुत होते हैं। अब के एग्ज़ाम लेवल का आया था, जीके भी लेवल की पूछी थी, और तुम्हारी मैथ भी ठीक ठाक आया था। जो बंदा इंग्लिश नहीं जानता वो तो सिलेक्शन नहीं ले सकता इसमें। जिस बंदे की इंग्लिश सही है वही सिलेक्शन ले सकता है। तो किसी बंदे के 60 से ऊपर हैं तो आप टाइपिंग कर सकते हो, क्योंकि कट ऑफ पेपर के लेवल पर होती है। जैसे आपका पेपर का लेवल टाइट आया है तो कट ऑफ लो जाएगी, अगर सिंपल आया तो कट ऑफ हाई जाएगी। तो पेपर आया था अब के लेवल का आया था तो कट ऑफ भी अब के थोड़ी कम रहेगी। और जिस बंदे के 60 हैं वो टाइपिंग कर सकता है। बहुत सारे बंदे पूछ रहे थे कि सर हम टाइपिंग करनी चाहिए कि नहीं, हमारे 65 है। तो देखिए, टाइपिंग अगर आपका नंबर आ जाता है बाई चांस तो आप एक दिन में टाइपिंग नहीं कर सकते। तो टाइपिंग मांगती है समय, और समय आपको कम मिलेगा। रिजल्ट आने के बाद 15 दिन के बाद टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा, तो समय मिलेगा कम। इसलिए आप टाइपिंग कर सकते हो जिस बंदे के 60 से ऊपर हैं। 60 से ऊपर है वो टाइपिंग कर सकता है। यही था मेरा बताना। और जिस बंदे के कितने कितने नंबर हैं वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो कि मेरे इतने नंबर हैं, किस कैटेगरी से। क्योंकि इसमें स्टेज वाइज वो कट ऑफ नहीं लगती है जैसे ट्रेडमैन में लगती है। इसमें सीधी कट ऑफ पूरे सेंटर पर एक बनती है, वो ही लगती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।